तो अभी देखिए ये मेरे पास होम थिएटर है और इसमें दिक्कत क्या है, इसका आउटपुट प्रोग्राम है जो कि साउंड यहाँ पर जो है कि मतलब सही से नहीं दे रहा है। तो इसका कंपनी आप यहाँ पे देख सकते हैं, वेस्टर्न कंपनी का है। और इसको सबसे पहले हम आपको यहाँ पर चेक करके दिखा देते हैं कि इसमें दिक्कत क्या है। तो जैसे कि ये देखिए, ये बिल्कुल यहाँ पर चालू कंडीशन में है। जैसे कि देखिए हमने यहाँ पर इसका पावर दिया, तो अभी आप देखिए इसको हम ऑन करते हैं। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पर थोड़ा तार का जो इसका कनेक्शन है जो मेन लीड का, वहाँ पे थोड़ा सा दिक्कत है। तो उसको हमने हिलाया तो यहाँ पे करंट आया, वो हम ठीक कर देंगे, उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और यहाँ पे देखिए सेट बिल्कुल चालू है। यहाँ पे दिक्कत क्या है, एक तो वॉल्यूम कंट्रोलर पे थोड़ा शक है हमको कि कहीं ना कहीं ये भी डिस्टर्ब है। और दूसरा यहाँ पर क्या है, आपको वो चीज़ हम दिखाते हैं। दूसरा यहाँ पर क्या है, यहाँ पर आउटपुट प्रोग्राम है। यहाँ पर जो है कि आउटपुट आपको यहाँ पर नहीं देखने के लिए मिल रहा है। एक चैनल में मिल रहा है, एक चैनल में नहीं मिल रहा है। क्यों नहीं है वो इस खोलने के बाद देखते हैं क्या इसमें दिक्कत है, कहाँ से इसका फॉल्ट है। ठीक है, तो वीडियो को यहाँ पर पूरा देखिए। तो चलिए सबसे पहले इसका पावर लीड हम निकाल देते हैं। इसको हम पहले खोल लेते हैं। तो इसको हम पहले निकाल लेते हैं। ठीक है, और अभी तक अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बहुत सारे लोग जो है कि वीडियो देखते हैं, ऐसे देखा जाए तो 98% 99% जो है कि वीडियो देखते हैं लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं। पता नहीं क्यों भाई, सब्सक्राइब करने में क्या जाता है, आपके लिए कुछ भी नहीं है लेकिन हम लोग के लिए बहुत कुछ है भाई। तो एक सब्सक्राइब तो कर लिया कि रहो। तो चलिए यहाँ पर देखते हैं इसमें क्या फॉल्ट है। और अगर नए लोग हैं तो भाई इसको देखें, क्योंकि अगर जब तक आप वीडियो को पूरा नहीं देखिएगा यहाँ पर समझ में कुछ भी नहीं आएगा। तो चलिए पहले फटाफट हम यहाँ पर पहले खोल लेते हैं। तो अभी देखिए सारा स्क्रू हमने यहाँ पर खोल दिया है, ये लास्ट वाला सिर्फ बाकी है। हमने यहाँ पर वीडियो को जो कि थोड़ा फास्ट कर दिया था ताकि यहाँ पर आपका भी टाइम बच सके और मेरा भी यहाँ पर टाइम बच सके। ठीक है, चलिए यहाँ पर मेरा कंप्लीट है। अब इस बोर्ड को हम बिल्कुल अलग कर लेते हैं। तो ये देखिए यहाँ पर हमने इसको अलग कर लिया है। और इसका वायर जो है कि काफ़ी छोटा है दोस्तों। यहाँ पर जो है कि ये बाहर साइड में नहीं आ पाएगा, काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर छोटा है। ठीक है, तो अभी चलिए देखते हैं कि इसका फॉल्ट क्या है अंदर में। तो अंदर साइड तो यहाँ पर साइड दिख नहीं रहा है। तो सबसे पहले क्या करते हैं कि इस बोर्ड को हम यहाँ से खोल लेते हैं ताकि अच्छे से यहाँ पर आपको भी दिख सके और हमको भी यहाँ पर काम करने में कोई भी परेशानी, कोई भी दिक्कत ना आए। यहाँ पर कनेक्टर यूज नहीं किया गया है इसमें, क्योंकि सारा कुछ यहाँ पर डायरेक्ट सोल्डरिंग किया हुआ है। कनेक्टर आता तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं था, लेकिन यहाँ पर कनेक्टर नहीं है। तो हमको यहाँ पर जो है कि इसी तरीक़ा से कुछ काम, क्योंकि अगर सोल्डरिंग अगर डिसोल्डरिंग करते हैं इसका वायर में, तो जितना भी वायर है सारा वायर यहाँ पर हमको छोड़ाना पड़ेगा और फिर से यहाँ पर जो है कि हमको वायरिंग करना पड़ेगा। तो चलिए देखते हैं, वैसे ही ज़्यादा यहाँ पर टाइम वेस्ट ना करते हुए। चलिए यहाँ पर जो है कि इसका हीट सिंक से ये अटैच रहता है, तो इसको हमने अलग कर दिया ताकि मेरा जो बोर्ड है वो बाहर की तरफ निकल सके। तो ये देखिए ये इसका बोर्ड है। तो ये देख सकते हैं ये इसका बोर्ड है। तो इसको हमने थोड़ा सा अलग कर लिया है। और अभी देखिए आपको इस साइड से क्योंकि यार यहाँ पर देखिए कनेक्टर नहीं है दोस्तों, सारा यहाँ पर सोल्डिंग है और सारा डिसोल्डिंग यहाँ पर हम नहीं करना चाहते हैं। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले आप लोग फिजिकली आपको यहाँ पर देखना पड़ेगा कि आपको कहाँ पर यहाँ पर कोई चीज़ मतलब डैमेज वगैरह देखना है। तो सबसे पहले तो ऊपर साइड में यहाँ पर देखिए ये जो आईसी है ये पहले ही यहाँ पर फटा हुआ आपको दिख रहा है। ठीक है, आप अच्छी तरीके से यहाँ पर देख लीजिए। ठीक है, और बाकी भी आपको नॉर्मली इसका आइट साइड में आपको देख लेना है कि कहीं पे कोई कैपेसिटर रजिस्टर वगैरह कुछ भी यहाँ पर डैमेज तो है या नहीं है, आपको बिल्कुल भी यहाँ पर अच्छे तरीक़े से देख लेना है। और इसका नीचे साइड में देखें तो यहाँ पर आप देखिए, ठीक आपको यहाँ पर डायोड के बाजू में आप देखिए यहाँ पर ब्रिज रेक्टिफायर में आपको हम दिखा देते हैं। यहाँ देखिए यहाँ पर एक कैपेसिटर जो है कि फटा हुआ पड़ा है। ठीक है, इसका बाजू में भी एक कैपेसिटर है, वो तो अभी सही है, लेकिन ये वाला जो है कि बिल्कुल भी डैमेज हो चुका है।
यहाँ पर ब्रिज रेक्टिफायर है, जो कि यहाँ पर 3 एम्पियर का यहाँ पर डायोड यूज किया गया है। तो चलिए सबसे पहले क्या करते हैं कि इसको हम यहाँ से पहले रिपेयर कर लेते हैं, हटा लेते हैं सारा कुछ। उसके बाद देखते हैं यहाँ पर इसको भी हमको हटा लेना है। तो इसको हम यहाँ से खोल लेते हैं ताकि मेरा जो आईसी निकालने में है कि सही रहे। वैसे आपको देख लेना है यहाँ पर अच्छे तरीक़ा से, उसका बाद ही जो है कि आपको यहाँ पर काम करना है। कभी कभी ऐसा होता है कि ज़्यादा जो है कि डैमेज होता है, वहाँ पर रजिस्टर वगैरह देखिए कहीं कहीं से जो है कि हल्का लीकेज हो जाता है। वैसे आपको देखने में ऊपर से सारा कुछ यहाँ पर अच्छा ही दिखेगा, लेकिन क्या है कि अंदर से जो है कि उसका ख़राबी हो जाता है। तो आपको देख लेना ही यहाँ पर सही है, अपने हिसाब से आप देख लें तो ही अच्छा है। वैसे तो यहाँ पर ये क्लियर ही दिख रहा है, तो यहाँ पर हम इसको चेंज कर देते हैं, ठीक है। और अगर मान लीजिए कि अगर इस तरीक़ा से डैमेज नहीं भी दिखता है तो आप इसको किस तरीक़ा से चेक करेंगे, तो बिल्कुल सिंपल है। इसको चेक करने के लिए आप इसको बहुत ही आसानी से चेक कर सकते हैं। इसको पहले हम यहाँ से डेसोल्डिंग कर लेते हैं, उसका बाद तो ये बिल्कुल टूटा फटा सा पड़ा हुआ है दोस्तों। तो देखिए ये अलग अलग इस तरीक़ा से निकल रहा है, ये एक बार में नहीं निकल रहा। तो चलिए जिस तरीक़ा से भी इसको निकाल लेते हैं। ये देखिए ये इस तरीक़ा से निकल रहा है, क्योंकि बिल्कुल भी यहाँ पर डैमेज हो चुका है, आप यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। इसका नंबर वगैरह भी सारा कुछ यहाँ पर ख़त्म हो गया है। तो आपको हम बता दें, वैसे ये 2030 IC यहाँ पर यूज किया गया है, जो कि काफ़ी पॉपुलर IC है यहाँ पर। आपको यहाँ पर जो है कि चेक कर लेना है। अगर इस तरीक़ा से अगर फटा हुआ नहीं रहेगा तो आपको चेक करके ही यहाँ पर लगाना है। ऐसा नहीं कि आपने लगा दिया फिर बाद में जो है कि नहीं काम कर रहा, तो और भी दिक्कत वाली बात हो जाएगी। तो आपको यहाँ पर चेक कर लेना है पहले। यहाँ पर जितना भी जो रंगा वगैरह इस तरह है उसको हम हटा दे रहे, ताकि मेरा IC सेट करने में आसान रहे। तभी देखिए यहाँ से हमने बिल्कुल भी क्लियर कर लिया है, आप देख सकते हैं यहाँ पर कुछ इस तरीक़ा से हमने क्लियर कर लिया है। चलिए यहाँ पर पहले एक IC में यहाँ पर इसको डाल लेते हैं। तो ये देखिए ये हमने एक IC ले लिया है और ये 2030 IC है। तो इसको हम यहाँ पर लगा देते हैं। एक चीज़ और आपको बता दें, आपको ये लगा भर में अगर इसको आप मल्टीमीटर से चेक करते हैं तो आपको रीडिंग कुछ अलग देखने के लिए मिलेगा, और अगर आप इस टाइप से रीडिंग चेक करेंगे तो यहाँ पर आपको प्रॉपरली रीडिंग देखने के लिए मिलेगा, बिल्कुल परफेक्ट यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा। तो चलिए आपको हम पहले यहाँ से चेक करके ही दिखा देते हैं। तो आप इसको कंटिन्यूटी रेंज में भी इसको आप चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो ये देखिए हमने यहाँ पर इसको ऑन कर दिया है। और एक चीज़ आप यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, ये जो इसका बीच वाला है और ये बीच वाला, ठीक है, तो यहाँ पर जो है कि ये दोनों आपस में अटैच होता है, ठीक है। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये देखिए ये आपस में अटैच है, और आपको फिर एक साइड से आपको शुरू हो जाना है। ठीक है, अब यहाँ से बढ़ता हुआ रीडिंग आपको दिखेगा, एक साइड से बढ़ता हुआ एक साइड से घटता हुआ आपको दिखेगा, ठीक है। यहाँ पर देखिए, और जैसा कि अपनी हमने यहाँ पे FX6 किया, तो आप जब यहाँ पे दीजिएगा तो यहाँ पर आपको 7 भी चला जाएगा, ठीक है। तो आपको यहाँ पर दिक्कत वाली बात नहीं है। जब भी यहाँ पर 400 और 300 का रीडिंग आता है या शॉर्टिंग बताता है, तो आपको वहाँ पर फिर नहीं लगाना है, या फिर बोर्ड में लगा हुआ क्यों ना हो वहाँ से आपको फिर पीछे हट जाना है, आपको नहीं लगाना है, क्योंकि आपको दोबारा यहाँ पर मेहनत लग जाएगा। तो इसीलिए हम ये बात जो है कि बता दे रहे हैं आपको पहले ही। तो आपको यहाँ पर पिन जिस तरीक़ा से था उसी तरीक़ा से आपको यहाँ पर लगा देना है। ये बिल्कुल सिंपल सा पिन यहाँ पर होता है।
तो ये देखिए यहाँ पर मेरा ये बैठ चुका है। अब आपको क्या करना है, सोल्डर करने से पहले यहाँ पर इसका स्क्रू जो है कि टाइट कर लिए, ताकि ये अपना जगह पर सही से यहाँ पर पकड़ बना करके रखें। इसको हम पहले यहाँ पर लगा देते हैं। उसके बाद इसमें जो है कि सोल्डरिंग कर देंगे। और यहाँ पर एक चीज़ और भी हमको, और एक चीज़ आपको यहाँ पर देखिए, हीट सिंक कंपाउंड का यहाँ पर ज़रूर से आप यूज कीजिएगा। मेरे पास अभी ख़त्म था, तो यहाँ पर हीट सिंक कंपाउंड ऑलरेडी इसमें लगा हुआ था, तो हमने यहाँ पर फिट कर दिया। लेकिन आपको लगा देना है। उससे होगा क्या कि आपका जो है कि आईसी का लाइफ ज़्यादा देर बना हुआ रहेगा। और आपको इसको टाइट ही करना है, लूज यहाँ पर आपको नहीं रखना है। अगर लूज रह जाएगा तो भी आपको ख़राब हो जाएगा। लूज आपको बिल्कुल भी नहीं रखना है। हीट सिंक के अटैच में होना चाहिए, लूज नहीं होना चाहिए। तो चलिए यहाँ पर इसको अब सोल्डरिंग कर देते हैं यहाँ पर। तो ये देखिए हमने यहाँ पर बिल्कुल भी फ्रेश तरीक़ा से अच्छे से यहाँ पर जो है कि इसका सोल्डरिंग कर ली है। और हल्का सा इसमें आपको थोड़ा सा इसका जो है कि क्लीन कर लेना है, ताकि यहाँ पर जो कोई भी है इस तरह जो यहाँ पर गंदगी वगैरह ना रहे। क्योंकि जो पेस्ट होता है, उस पेस्ट का जो है कि यहाँ पर ये सब रह जाता है। तो हल्का सा यहाँ पर हम मार लेते हैं। और आपको सोल्डरिंग यहाँ पर प्रॉपर करना है, आपको अच्छे तरीक़ा से करना है। चलिए यहाँ पर एक जो है कि कैपेसिटर यहाँ पर है, आपको नीचे साइड में आपको दिखा देते हैं। बिल्कुल भी नीचे साइड में दोस्तों। और यहाँ पर इसका वायर इतना छोटा दिया गया है, ये देखिए बिल्कुल भी नीचे साइड में है। ठीक है, बिल्कुल भी यहाँ पर है। थोड़ा सा इसको हम अपना एडजस्ट कर लेते हैं अपने हिसाब से, ताकि यहाँ पर काम कर सके अच्छे तरीक़ा से। देखिए ये जो है कि यहाँ पर है, आपको दिखा दें। ये देखिए ये बिल्कुल यहाँ पर, ठीक है। ये देखिए ये वाला कैपेसिटर यहाँ से हटा हुआ है। चलिए इसको हम पहले निकाल लेते हैं। तो ये देखिए इसका हालात देखिए कुछ इस तरीक़ा से बना हुआ है। ये बिल्कुल इस तरीक़ा से देखिए, ये बिल्कुल मतलब ख़त्म हो गया है। और इसका वैल्यू का बात करें दोस्तों, तो यहाँ पर इसका बाजू में ये देखिए, ये जो फट के इसका निकला है, ये देखिए बिल्कुल भी इसका खाली पॉइंट है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर सही से दिख नहीं रहा है क्योंकि ये फटा हुआ है। तो यहाँ पर देखिए 100 UFA 25 वोल्ट में है। तो अभी फ़िलहाल मेरे पास जो कि 25 वोल्ट में तो है नहीं, लेकिन यहाँ पर हम देखिए 25 वोल्ट और 220 UF का यहाँ पर हम यूज कर रहे हैं। इसमें दिक्कत वाली बात नहीं है, ये काम कर जाएगा, क्योंकि यहाँ पर वोल्टेज प्रॉपर होना चाहिए। तो इसी को हम पहले यहाँ पर सेट कर देते हैं। एक चीज़ आपको ध्यान रहना चाहिए, जैसे कि फटा हुआ था तो आपको यहाँ पर समझ में नहीं आएगा इसका माइनस और प्लस। तो आपको इसको माइनस प्लस देख करके लगाना है, नहीं तो ये फिर फट जाएगा। तो आपको देख लेना है कि इसका माइनस प्लस कौन साइड से है। आपको पहचानने का तरीका क्या है वो आपको हम बता देते हैं कि आप कैसे पहचानिएगा। अगर यहाँ पर आप पुराने हैं तो आपको पता ही होगा, और नए हैं तो फिर आपको दिक्कत हो जाएगा। तो चलिए यहाँ पर हम देख लेते हैं। ये देखिए कैपेसिटर का यहाँ पर सिंबल दिया गया है, आप देख लीजिए, ठीक है। तो ये वाइट साइड वाला जो है कि ये माइनस पॉइंट होता है और ये प्लस पॉइंट होता है, ठीक है। वाइट साइड आपको माइनस में यहाँ पर गिनती आता है, ये प्लस में आता है। इसका ट्रैक को भी आप ट्रैक कर सकते हैं, ठीक है।
आप यहाँ पर ट्रैक को भी देख सकते हैं, ये सीधा आ रहा है, यहाँ पर कनेक्टर में आ रहा है। तो यहाँ पर जो है कि आपको देखिए यहाँ पर पॉइंट आपको देखने के लिए मिल रहा है। ये देखिए ये 12012 का जो कि सप्लाई यहाँ पर आ रहा है। देखिए ये 1212 का है, जो बीच वाला रेड का है वो यहाँ पर 0 का सप्लाई आ रहा है। ठीक है, तो ये कनेक्टर देखिए बिल्कुल भी यहाँ आ रहा है और यहाँ से एक यहाँ जाइए और यहाँ से फिर ये कनेक्टर यहाँ से चला गया है। ठीक है, ये देखिए ये किधर जा रहा है, उसका आउटपुट में जा रहा है। तो यहाँ पे चलिए आपको माइनस प्लस देख के इस तरीके से लगा देना है, क्योंकि अगर आपको हम बता दें तो ये आपको कनेक्टर उस चीज़ का मिल रहा है जो कि आपको इधर से देखिए यहाँ पर आपको देखिए आउटपुट का जो है, तो यहाँ के लिए कनेक्टर ये यूज किया गया है। तो चलिए अभी हम इसी को यहाँ पर फिट कर लेते हैं। ये कभी कभी ऐसा हो जाता है यहाँ पर लोड वोड पड़ने का कारण। तो चलिए इसको यहाँ पर सेट कर देते हैं। तो मेरा अगर बैक साइड का बात करें तो यहाँ पर टोटली मेरा काम जो है कि कंप्लीट हो चुका है। अब चलते हैं देखते हैं फ्रंट साइड में क्या दिक्कत है। उससे पहले जो है कि हमको एक बार चेक कर लेना पड़ेगा इसका ऑडियो वगैरह किस टाइप से आ रहा है। तो चलिए यहाँ पर चेक करते हैं, चेक करने के बाद चलते हैं फ्रंट साइड में और देखते हैं क्या दिक्कत है। तो हमने यहाँ पर 2 चीज़ था और बाकी यहाँ पर नॉर्मली और भी कुछ नहीं दिख रहा है। और जैसा कि आपको दिखा दें, इससे पहले भी देखें यहाँ पर रिपेयरिंग किया गया है। आप यहाँ पर देख पा रहे हैं इसका जो बोर्ड में जो है कि पेस्ट वगैरह काफ़ी सारा लगा हुआ है, क्लीन भी नहीं किया गया है। तो यहाँ पर थोड़ा सा हम क्लीन कर देते हैं, क्योंकि इस तरीका का काम देखने में काफ़ी ज़्यादा जो है कि ख़राब लगता है। तो थोड़ा सा हम इसको हल्का सा इसको क्लीन कर ही लेते हैं। चलिए यहाँ पर काम मेरा बिल्कुल भी रेडी हो चुका है। अब जो है कि इसको हम घुमा लेते हैं और अब इसको फिट कर देते हैं दोस्तों, क्योंकि इस साइड में मेरा कोई भी काम नहीं है। अब चलते हैं हम यहाँ पर फ्रंट साइड में चलेंगे, उससे पहले हम इसको थोड़ा सा तभी यहाँ पर स्क्रू वगैरह लगा के इसको हम पहले फिट कर लेते हैं। ठीक है, क्योंकि इस साइड में काम नहीं है, इसको डायरेक्ट फिट करके हम टेस्ट कर रहे हैं, क्योंकि वीडियो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर लॉन्ग हो रहा है। और अब बोर्ड का तो हमने काम कर लिया, यहाँ पर आपको दिखाई दिया है। यहाँ पर स्क्रू वगैरह सारा कुछ हम यहाँ पर लगा लेते हैं। ठीक है, तो अभी चलिए यहाँ पर हमने ज़्यादा नहीं, सिर्फ 2 स्क्रू यहाँ पर लगाया है, क्योंकि अभी हमको चेक करना है। ठीक है, हमने यहाँ पर जो है कि सिर्फ फिट करने वाला वीडियो का जो है कि हमने काटा, क्योंकि ज़्यादा लॉन्ग करना यहाँ पर सही नहीं है। अब इसका फ्रंट साइड में काम है दोस्तों, क्योंकि ये वॉल्यूम कंट्रोलर काम ही नहीं कर रहा है, जो कि हम इसको टेस्ट करें सही से। ठीक है, तो चलिए इसको पहले हमको खोलना है। और यहाँ पर देखिए यहाँ पर सारा कुछ यहाँ पर जो है कि ये सटाया हुआ है टेप वगैरह से, तो इसको हमको पहले हटाना पड़ेगा। ये देखिए टेप और फेविक्विक का भी यहाँ पे यूज किया गया है, ये देख सकते हैं यहाँ पर फेविक्विक भी लगाया गया है। तो सारा कुछ पहले यहाँ पर हमको हटाना पड़ेगा, तभी जो है कि ये खुल पाएगा। काफ़ी जो है कि अच्छे तरीक़े से यहाँ पर जो है कि सटा दिया गया है। ठीक है, शायद ये लूज कनेक्शन था। तो अभी देखिए यहाँ पे ये खुल चुका है। तो नीचे का साइड से ये नीचे में भी चिपका हुआ है शायद दोस्तों, देख लेते हैं। ये देखिए चिपका हुआ है। तो ये इसलिए नहीं खुल पा रहा दोस्तों, क्योंकि यहाँ पर जो है कि फेविक्विक का यूज किया गया है,
देख सकते हैं यहाँ पर ये सब हटाना पड़ेगा, हमको क्लियर करना पड़ेगा। वो क्या बाद में हम यहाँ पर क्लियर कर लेंगे। सबसे पहले इसका फ्रंट साइड का हमको जो यहाँ पर वॉल्यूम कंट्रोलर ये देखिए यहाँ पर है, ठीक है। तो इसको हमको चेंज करना है क्योंकि बेस सही काम कर रहा है लेकिन ये जो है कि काम यहाँ पर नहीं कर रहा, ठीक है। तो इसको हमको पहले यहाँ पर खोल करके इसको बाहर करना है। यहाँ पर देखिए काफ़ी यहाँ पर जो है कि गंदगी है दोस्तों, आप यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। तो बहुत सारे यहाँ पर गंदगी है, तो हल्का सा थोड़ा सा जो है कि हम थोड़ा सा यहाँ पर हम सफाई कर लेते हैं क्योंकि काम करने में मज़ा नहीं आएगा दोस्तों। काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर गंदगी आप देख सकते हैं। चलिए अब इसको हम यहाँ से खोल लेते हैं। तो इसको देख लेते हैं दोस्तों यहाँ पर क्या खराबी है। उम्मीद है यहाँ पर कंट्रोलर से ही दिक्कत है जहाँ तक यहाँ पर, क्योंकि बैक साइड में तो यहाँ पर क्लियर ही था, दो चीज़, बाकी कुछ तो और भी खराबी नहीं था। वैसे जब भी इसको टेस्ट करेंगे तभी पता चलेगा कि क्या है क्या नहीं है। चलिए 4 स्क्रू इसका दिया गया था, इसको पहले हम निकाल लेते हैं। ये देखिए ये इसका नॉब लगा हुआ है। अब इसको हम बाहर की तरफ कर लेते हैं। और यहाँ पर देखिए यहाँ पर दोनों साइड में जो है कि ये मूड का सारा कुछ बटन यहाँ पर दे करके रखा है। तो यहाँ पर देखिए ये 6 पिन का यहाँ पर जो है कि यूज किया गया है और ये जो है कि बिल्कुल भी यहाँ पर ख़राब है, ठीक है। तो इसको जो है कि यहाँ पर हमको चेंज करना पड़ेगा। तो यहाँ पर ग्लू का यहाँ पर यूज किया गया है, आप देख सकते हैं यहाँ पर ग्लू यहाँ पर यूज किया गया है। और देखिए यहाँ पर ये वायर वगैरह भी यहाँ पर टूटा है दोस्तों, ये देखिए कनेक्टर वगैरह भी यहाँ पर सब ख़त्म है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर देखिए कुछ इस तरीक़ा से यहाँ पर यूज किया गया है, टूटा फूटा सा लग रहा है। तो एक काम करते हैं, पहले जो है कि इसको यहाँ पर हम सोल्डरिंग मारते हैं, उसका बाद देखते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम यहाँ पर इसका जो कंट्रोलर है वॉल्यूम उसको हम यहाँ पर चेंज कर लेते हैं, क्योंकि यहाँ पर तार वगैरह जो टूटा वगैरह यहाँ पर देख रहे हैं, ये देखिए एक पीला कलर का है और ये ग्रीन वगैरह सारा प्रिंट यहाँ से मतलब हट गया है। और ये प्रिंट आपको हम बता दें तो यहाँ से प्रिंट को अगर हम ट्रैक करते हैं तो ये प्रिंट यहाँ से जो कि डायरेक्ट यहाँ पर जा रहा है, ये मूड वगैरह का है, ठीक है, जो कि बटन का है इस साइड में भी। तो इसको हम बाद में देख लेंगे, इससे पहले जो है कि हमको यहाँ पर एक प्रिंट खुद से यहाँ पर बनाना पड़ेगा। ये प्रिंट यहाँ पर देखिए ट्रैक वगैरह इसका सारा ख़त्म हो चुका है। तो हम इसको डायरेक्टली जो है कि यहाँ पर इसको सोल्ड मार देते हैं, क्योंकि कहीं पर भी काम होने से ही हुआ, काम यहाँ पर जो है कि होना चाहिए। और यहाँ पर ग्लू का तो यूज करना ही पड़ेगा, क्योंकि अगर नहीं करते हैं तो फिर दिक्कत ही दिक्कत है यहाँ पर। चलिए यहाँ पर हमने इसको सोल्ड कर दिया है। और एक चीज़ यहाँ पर और आपको बता दें, यहाँ पे जितना भी वायर वगैरह यूज किया गया है, ये देखिए ये डायरेक्ट यहाँ पर इसके जो वॉल्यूम के जो पिन वगैरह होते हैं ना, वहाँ पर यूज किया गया है। आपको हम दिखा देते हैं, ये देखिए डायरेक्ट इसके ऊपर ही जो है कि कनेक्ट कर दिया गया है, जो कि बैक साइड में इसका जगह है। तो हम करते हैं क्या है कि डायरेक्ट यहाँ से इसका वायर को छोड़ा कर डायरेक्ट यहाँ कर देते हैं, ताकि मेरा कम टाइम में काम हो सके, ठीक है। तो हम उस टाइप से यहाँ पर जो है कि काम करते हैं, मेरा पास जो कि कम टाइम में हो सकता है। तो चलिए हम क्या करते हैं, देखिए एक एक करके इसका वायर को हम यहाँ से बिल्कुल भी हटा लेते हैं, जो यहाँ पर सोल्डिंग किया हुआ है। तो चलिए यहाँ पर जो है कि सारा जो भी कनेक्शन है इसका वो हम हटा लेते हैं। और हटा करके इसका जस्ट जो नीचे में प्रिंट इसका दिया गया है, तो नीचे में जो है कि हम एक एक करके यहाँ पर सोल्डिंग कर लेते हैं। इससे होगा क्या कि हम डायरेक्ट जो है कि वॉल्यूम कंट्रोलर है जो कि उसको हम निकाल सकते हैं और निकाल के आराम से बैठा सकते हैं। इसका अगली बार भी अगर रिपेयर करना हो तो बहुत ही आसानी से हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर जो है कि कनेक्टर का जो कंट्रोलर का जो पिन है वो पिन में ही यहाँ सोल्डिंग किया हुआ है। तो हम इसको अलग कर लेते हैं, जो कि प्रिंट यहाँ पर जब दिया गया है तो वहीं पर हम कर लेते हैं।
और एक चीज़ आपको बता दें, यहाँ पर जो है कि आपको आराम से ही काम करना है। आराम से अगर बोलते हैं तो आप यहाँ पर अपने मुताबिक यहाँ पर काम कीजिएगा, क्योंकि हमने यहाँ पर 5x का स्पीड यहाँ पर कर रखा है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर ज़्यादा वक्त यहाँ पर ना लगे, इसी कारण से जो है हमने यहाँ पर स्पीड को बढ़ा रखा है। आप जो है कि अपने हिसाब से यहाँ पर काम कीजिएगा, ताकि यहाँ पर इधर उधर से तार छूटे ना, कुछ टूटे ना, ठीक है। आराम से आपको यहाँ पर काम करना है। तो चलिए यहाँ पर जो है कि इसको यहाँ से हम हटा लेते हैं, और हटाने के बाद आगे का फिर देखते हैं। तो ये देखिए यहाँ पर ये निकल चुका है। अब यहाँ पर जो है कि हमको दूसरा यहाँ पर डाल देना है। तो ये नया हमने यहाँ पर इसको फिट कर लेते हैं इस तरफ से, और आपको जिस तरीक़ा से आपने यहाँ पर प्रिंट आप देख लीजिएगा, और उसी हिसाब से आपको यहाँ पर सोल्डिंग कीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर ग्राउंड का 2 ऑप्शन होता है और लेफ़्ट और राइट का यहाँ पर ऑप्शन दिया जाता है, ठीक है। तो आपको यहाँ पर देख करके करना है। अगर आपको याद अगर नहीं रहता है तो आपको करना क्या है कि आपको ये चीज़ यहाँ पर ध्यान रखना है कि जहाँ से जो भी वायर आप यहाँ से हटा रहे हैं, आपको उसी जगह में वायर आपको जो है कि सोल्डरिंग करना है, और ग्राउंड को ध्यान देते हुए। तो चलिए यहाँ पर टोटली मेरा जो है कि कंप्लीट हो ही चुका है। तो चलिए अभी हमने यहाँ पर जो है कि कंट्रोलर को चेंज कर दिया है, यहाँ पर ग्लू वगैरह मार दिया है, क्योंकि यहाँ पर प्रिंट देखिए काफ़ी ख़राब हो रहा था। आप यहाँ पर देख सकते हैं प्रिंट यहाँ पर जो है काफ़ी ख़राब हो रहा था, क्योंकि इसीलिए हमको जो है कि यहाँ पर ग्लू गन जो है कि यहाँ पर यूज़ करना पड़ा। चलिए अब इसको हम टेस्टिंग करते हैं। तो यहाँ से इसको पावर प्लग को पहले लगा देते हैं, लगाने के बाद यहाँ से स्विच को ऑन करते हैं। और तो अभी यहाँ पर जो आ गया है इसका ये आउटपुट कनेक्शन, ये जो है इसको हम पहले लगा लेते हैं पीछे में। चलिए इसको हमने लगा लिया है। अब चलिए यहाँ पर कोई भी एक म्यूजिक यहाँ पर हम कनेक्ट कर लेते हैं। पहले यहाँ पर एक ब्लूटूथ हमको पहले यहाँ पर कनेक्ट करना पड़ेगा। ये कनेक्टेड है दोस्तों। तो अभी चलिए यहाँ पर ऑडियो प्ले है, जो कि काफ़ी हल्का आवाज़ है। अब बढ़ा के देखते हैं। तो यह भी अच्छे तरीक़े से काम कर रहा है। ये पीछे से थोड़ा हिल रहा है, जैसे कि हमने आपको बताया था। इसका कनेक्टर जो है कि लूज है। The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully. तो चलिए यहाँ पर उम्मीद है कि आपको यहाँ पर सारा कुछ समझ में आ चुका होगा। चलिए वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर से कीजिएगा, चैनल पर नया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।